तो दोस्तों आज मैं आप सभी को ऐसी एप्लीकेशन बताऊंगा कि जो क्रिएटर होते हैं, छोटे छोटे क्रिएटर होते हैं, कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, तो उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है। ऐसी एप्लीकेशन बताऊंगा आप सभी को। जैसे कि आप कॉमेडी वीडियो बनाते हो तो आपको साउंड इफेक्ट की ज़रूरत ज़रूर होती है, जो कि आप यूट्यूब पर सर्च करते हो और वहां से डाउनलोड कर लेते हो। आज मैं आप सभी को ऐसी एप्लीकेशन बताऊंगा जहां पर आपको नए से लेकर पुराने तक सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, वो भी बिल्कुल फ्री। क्या बात कर रहे हैं? नो कॉपीराइट आएगी, नो स्ट्राइक आएगी, कुछ भी आपको प्रॉब्लम दिखने को नहीं मिलेगी। ऐसी एप्लीकेशन आपको मैं बताऊंगा अभी। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि आप पहली बार मेरी वीडियो पर आए हो तो अपना छोटा भाई समझकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना है। चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। कॉमेडी फनी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले मेरी चैनल पर जाना होगा। उसके बाद आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटे वाले पर दबा देना ताकि आपको सबसे पहले मेरी वीडियो आप तक पहुंच सके। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ये टेलीग्राम, यहाँ पर आपको जाना होगा टेलीग्राम पर। यहाँ पर आपको वो एप्लीकेशन मिल जाएगी जिस पर कॉमेडी साउंड इफेक्ट आपको मिलेंगे बिल्कुल फ्री। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर मेरी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना होगा यहाँ पर। उसके बाद आपको माई स्टैंड इस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको एप्लीकेशन आपको इस तरह की देखेगी, इसको ओपन करना है। आपको यहाँ पर जो भी बोलेगा उसको अलाउ कर देना है। उसके बाद ये ऐसे दिखेगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ये भर भर के इफेक्ट मिल जाएंगे, साउंड इफेक्ट कॉमेडी और किसी भी कैटेगरी के। चलो मैं आपको कोई भी सुनाकर बता देता हूँ चलाकर। इस तरह के आपको यहाँ पर कई सारे बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। इसको आप और हाँ, सबसे अच्छी बात तो इसमें ये है कि आपको 3 लाइन पर क्लिक करना है। उसके बाद श्रेणियाँ यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से आपकी वीडियो कौन सी कैटेगरी के है वो सब सेटिंग है। आपको यहाँ पर कोई सी भी कैटेगरी के साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जिसका आप यूज करके अपने वीडियो में लगा सकते हो। मूवी, म्यूजिक, प्रैंक, साउंड इफेक्ट, रिएक्शन, सभी तरह के साउंड इफेक्ट यहाँ पर मिल जाएंगे। टिकटॉक ट्रेंड, वायरल, सभी तरह के इसको आप डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल इजी। चलो आपको मैं डाउनलोड करके बता देता हूँ। यहाँ पर आपको ये नीचे नाम पर क्लिक करना होगा, इसके नीचे जिसको चलाए उसके नीचे। उसके बाद इसको स्क्रॉल करना और यहाँ पर MP3 यहाँ पर सबसे नीचे वाले पर क्लिक करना है। ये डाउनलोड करने के लिए बोल रहा है, इसे डाउनलोड कर लेना है। ये हो गया डाउनलोड। चलो आपको मैं सुना कर बता देता हूँ। ये हो गया। इसी तरह आप यहाँ पर ये बहुत सारे साउंड इफेक्ट है, इसे डाउनलोड करके अपनी वीडियो को आगे से आगे बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों आई होप कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि सबसे पहले वीडियो आप तक पहुंच सके।